हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे अपने Realme 12 प्लस 5G फ़ोन में कैमरा शटर साउंड कैसे ऑन कर सकते हैं। अगर आप फ़ोटो खींचते हैं और उसमें साउंड वगैरह चाहते हैं तो कैसे आप इसको इनेबल कर सकते हैं, तो आज हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सिंपली आप देख सकते हैं कि आइकन से फ़ोन में शो हो रहे हैं, जिसमें से आपको सेटिंग्स पे जाना है। तो क्लिक करते ही हमारे जो फ़ोन की कैमरा आइकन से ओपन हो जाएगा। ओपन करते ही हम फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं पर इसमें साउंड शो नहीं हो रहा है, तो हम साउंड कैसे लाएंगे। सिंपली आपको थ्री लाइंस पे जाना है, फिर आपको यहाँ पर एक सेटिंग ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते यहाँ पर एक शटर साउंड ऑप्शन मिल जाएगा आपको। तो सिंपली बस इसको इस तरीके से ऑन करना है। ऑन करते ही जब हम बैक करते हैं और फ़ोटो क्लिक करेंगे तो इसमें फ़ोटो में वैसे साउंड नहीं आ रहा है, तो हमें फ़ोन का जो साउंड है यहाँ से पहले हमें इसे ऑन करना होगा। तो इसका जो वॉल्यूम बटन है हम पहले इसको ऑन कर लेते हैं। शायद नहीं आ रहा है, इससे शायद हमको कुछ करना होगा। जैसे बैक कर लेते हैं। अब यहाँ से अब वॉल्यूम ऑन करेंगे इस तरीके से। इस पे जाएंगे, हमारे फ़ोन है साइलेंट पे, तो हम पहले इसका साइलेंट मोड ऑफ़ कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं अब हम फ़ोटो क्लिक करते हैं तो इसमें साउंड वगैरह शो होता है। तो इस तरीके से आप कैमरा शटर साउंड को इनेबल करके यूज़ कर सकते हैं और फ़ोटो क्लिक साउंड लगा सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू। वीडियो शेयर